أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا او نذرا انما توعدون لواقع صدق الله العظيم. یہ بات میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ سورہ مزمل کے بعد سے مسلسل آپ کو آخر تک یہ نمایاں طور پر صورتیں جو ہیں جوڑوں کی شکل میں ملیں گی. منفرد مزاج کی کوئی صورت اب نہیں ہے یا تین تین کے کوئی علیحدہ سے گروپ. البتہ یہ ضرور ہے کہ دو دو جوڑے مل کر بسا اوقات چار صورتوں کا ایک کانسٹلیشن, ایک خاص جو ہے ترکیب وجود میں آتی ہے. وہ میں جیسا جیسا ہوگا آپ کو بتاتا جاؤں گا. سورت المرسلات یہ جو 29 پارے کی آخری سورت ہے اور سورہ عما یتساءلون جو 30 پارے کی پہلی سورت ہے یہ آپس میں جوڑے کی شکل میں ہے. اس کی 50 آیتیں ہیں, اس کی 40 آیتیں ہیں. اس کی 50 میں سے 40 آیتیں پہلے رکوع میں ہیں, 10 دوسرے رکوع میں ہیں. اس کی 40 میں سے 30 پہلے رکوع میں ہیں, 10 دوسرے رکوع میں ہیں. تو یہ ترتیب وغیرہ بہت اس کے اندر مناسبت ہے. دونوں کا مضمون کھلم کھلا قیامت. اور یہ پورا گروپ جو چلا آ رہا ہے یہ تو سورہ قاف سے لے کر اور آخر تک جو مکی صورتیں آئیں گی انذار قیامت ان سب کا موضوع ہے. یہ تیسری صورت ہے کہ جو اس سٹائل سے شروع ہو رہی ہے والصافات صفاً فالزاجرات زجراً فالملقیات ذکراً. یہ سورہ صافات 23 پارے میں آئی تھی, پھر سورہ زاریات آئی وہ بھی اس انداز میں, اب یہ تیسری صورت ہے والمرسلات. سورہ صافات کی قسموں کے بارے میں بالکل یقین کے ساتھ معلوم ہے کہ وہاں مراد فرشتے ہیں. سورہ زاریات کے بارے میں اجماع ہے کہ وہاں ہوائیں مراد ہیں. یہ صورت اس اعتبار سے مشکل ہے کہ اس کی ابتدائی قسموں کے بارے میں مختلف آراء ہیں, ہوائیں بھی اور فرشتے بھی. بل مرسلات عرفاً, پہلی تین کے بارے میں تو یوں سمجھئے کہ سمجھا جاتا ہے کہ یقیناً یہ ہواؤں کا معاملہ ہے. وہ ہوائیں کہ جو چلائی جاتی ہیں بڑی آہستگی کے ساتھ عمدہ طریقے سے, جب سب شروع میں چلتی ہیں تو آہستگی کے ساتھ, اور مرسلات چلانے والا اللہ ہے, ان کا بھیجی ہوئی ہیں ہوائیں, یہ بھیجی ہوئی ہوائیں. فالعاصفات عصفاً, پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ یہی ہوائیں کسی وقت بڑے زبردست جھکڑ اور تیز تن طوفان کی شکل اختیار کر لیتی ہیں. والناشرات نشراً, اور اسی طرح سے یہی ہوائیں ہیں کہ پھر جو بادلوں کو بخارات کو اٹھا کر لے کر جاتی ہیں, جو باران رحمت بن جاتے ہیں. فل فارقات فرقل, اور پھر وہ جا کر جو بھی تقسیم کرنا ہوتا ہے, مقسمات امرہ جو ہم نے پڑھا تھا, پھر یہ ہے کہ کہیں پر وہ بارش ہو گئی اور کہیں وہ بارش نہیں ہوئی, کہیں بنجر رہ گیا معاملہ اور وہاں کھیتی نہیں ہوئی, اور کہیں چلتھل ہو گیا اور وہاں کھیتی ہو گئی. فل ملقیات ذکرن, البتہ اس کے بارے میں یہ اختلاف ہے کہ خیال تو یہ کہ یہ بھی مراد وہی ہوائیں ہیں کہ ان کے ذریعے سے وہی بھی جو آتی ہے اور وہ جو لوگوں تک پہنچتی ہے آواز نبی کی, وہ بھی ہوا کے ذریعے ہی سے پہنچتی ہے, میڈیم یہی ہے. لیکن ایک رائے یہ کہ اس سے مراد فرشتے ہیں کہ جو لے کر آتے ہیں ذکر, وہی لے کر آتے ہیں عذراً اور نذراً. اور یہ جو ذکر لاتے ہیں فرشتے, یا تو یہ کہ الزام اتارنے کے لیے, جو ہم پڑھ چکے ہیں سورہ نساء میں کہ ہم نے رسولوں کو کیوں بھیجا, لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ, لوگوں کے پاس کوئی الزام نہ رہ جائے اللہ تعالیٰ کے ہاں پیش کرنے کے لیے, کوئی عذر باقی نہ رہ جائے کہ اللہ ہمیں خبردار تو کیا نہیں گئے, ہمارے پاس کوئی نبی تو آیا ہی نہیں. تو عذراً اللہ تعالیٰ کی طرف سے گویا کہ اتمام حجت ہے, اور نذراً خبردار کرنے کے لیے تاکہ وہ جو بھی جاگنا چاہے جاگ لے.
इन सारी कस्मों पर जो अब मुकसम है, जिस चीज पर कसम खाई गई, इन नमा तू अदून अलवाके, जिस चीज का तुमसे वादा किया जा रहा है वो वाके होकर रहेगी। यही सूरह ज़ारियात में थी, लेकिन सूरह साफ़ात उस ग्रुप से मुताल्लिक थी कि जो तौहीद जिसका मरकजी मजमून है, तो मुकसम अलैह था इन्ना इलाहकुम लवाहिद, तो ये फ़र्क है। अब उसके बाद क़यामत का नक्शा खींचा जा रहा है, फ़ैज़न नुजूम तुमिसत, जब सितारे मिटा दिए जाएंगे, वैज़ समाओ फोरेजत, जब आसमान में शिगाह पड़ जाएंगे, झरोके बन जाएंगे। अब ये सब चीज़ें जो हैं हमारे लिए, ये दर हकीकत कहीं कहीं कोई बात जदीद जो हमारी मालूमात हैं उसके एतबार से कुछ ज़रा ज़्यादा उसका मफहूम निखर कर सामने आ जाएगा, बाकी ये कि अभी तक ये चीज़ें जो है वो तशाबहात में शामिल हैं। वैज़ल जिबाल नुसिफत, जबकि ये पहाड़ चलाए जाएंगे, उड़ा दिए जाएंगे रेत बनकर, और ये तहलील हो जाएंगे। वैज़ल रसूल उक़्तत, और जब रसूलों का वो वक्त आ जाएगा जबकि वो जो खड़े होंगे गवाही देने के लिए, ले अय्य यौमिन उज्जिलत, ये किस दिन के लिए ये सारा मामला किया गया था, ले यौमिल फ़स्ल, फैसले के दिन के लिए रसूलों को भी भेजा गया, रसूलों का फिर वहाँ पर पेश होना प्रोसिक्यूशन विटनेसेस की हैसियत से, अपनी अपनी कौमों के खिलाफ गवाही देना कि अल्लाह हमने तेरा दीन इन तक पहुँचा दिया था, अब ये जवाब दे। ये सब जो था ये मौखर किया जा रहा था, किस दिन के लिए, ले अय यौमिन उज्जिलत ले यौमिल फ़स्ल, फैसले के दिन के लिए। वमा अदराका मा यौमुल फ़स्ल, और क्या तुम समझते हो यौमुल फ़स्ल क्या है, वैलुन यौमा ज़िल्लिल मुकज़्ज़िबीन, बस इसी में वो सब कुछ कह दिया गया, हलाकत है, तबाही है, बर्बादी है उस दिन झुटलाने वालों के लिए। और वैल के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ कि जहन्नम की एक वादी भी है जिसका नाम वैल है, जिससे खुद जहन्नम पनाह मांगती है। अलम नुहलिकिल अव्वलीन, क्या हमने पहलों को हलाक नहीं किया, सुम्मा नुतबिउहुमुल आखिरीन, फिर हमने उनके पीछे दूसरों को, पिछलों को लगा दिया। अब इसमें यह भी मुराद है, एक नस्ल आती है ख़त्म होती है, दूसरी नस्ल आती है ख़त्म होती है, तीसरी नस्ल आती है ख़त्म होती है, और एक ये भी कि कौम नूह जो है हलाक की गई तो कौम आद को उठाया, फिर वो हलाक की गई तो फिर कौम समूद को उठाया। कज़ा लेकर नफ़अलु बिल मुजरिमीन, इसी तरह हम करते रहे हैं मुजरिमों के साथ। वैलुन यौमइज़िल मुकज़्ज़िबीन, ये तरजीह आयत है इस सूरत की, इसमें यह बार बार तकरार के साथ आएगा, गालिबन 8 मरतबा है। अलम नखलुक्कुम मिन माइन महीन, सोचो लोगों कि हमने तुम्हें नहीं बनाया उस हकीर पानी से, जिसे कहा गया कि लम यकुन शैयन मज़कूरा सूरह दहर में, जो काबिल ज़िक्र शय भी नहीं है। फजअलनाहु फ़ी क़रारिन मकीन, फिर हमने उसको रख दिया उस नुतफ़े को एक बड़े मजबूत किले के अंदर, करार जमे हुए, जो वॉल ऑफ यूट्रस है रहम मादर की माँ, वो बड़ी मजबूत होती है कि जो दीवार है। फजअलनाहु फ़ी क़रारिन मकीन इला क़दरिन मालूम, एक वक्त मुअय्यन तक के लिए, एक अंदाजे का कि जो पहले से मालूम है तयशुदा है। फ़क़दरना, तो हम ये सब कुछ कर सके या हमने वो अंदाज़ा मुकर्रर किया। फ़नेमल क़ादिरून, कि क्या ही अच्छे हैं हम कुदरत रखने वाले और क्या ही अच्छे हैं हम अंदाज़ा मुकर्रर करने वाले। वहलुन यौमइज़िल मुकज़्ज़िबीन, हलाकत और तबाही और बर्बादी है उस दिन झुटलाने वालों के लिए। अलम नजअलिल अर्ज़ किफ़ाता, क्या हमने ज़मीन को नहीं बना दिया समेट लेने वाली, अहयाम व अमवाता, मुर्दों को भी जिंदों को भी, जिंदों को भी समेटा हुआ इसने, जिंदों को पाल रही है, खुराक दे रही है, अपने अंदर से उनके लिए जो है ग़िज़ा बनाकर ला रही है, और मुर्दों को भी समेट लेती है और उन्हें तहलील करके अपने अंदर जज्ब कर लेती है। ये ज़मीन जो है कैसी बनाई हमने। अलम नजअलिल अर्ज़ किफ़ाता, आहियाल जिंदों के लिए भी, अमवाता मुर्दों के लिए भी। वजालना फीहा रवासिया शाम खातिन, और हमने इसमें डाल दिए लंगर, बड़े ऊंचे भारी पहाड़। वास्तैनाकुम मान फुराता, और हमने तुम्हें पिलाया यहाँ से पानी तस्कीन बख्श। वैलुन यौमइज़िल मुकज़्ज़िबीन, अब ये सब वो तस्कीर बे आलाइल्लाह, अल्लाह की कुदरतें, अल्लाह की नेमतें, अल्लाह के एहसानात के हवाले से याद दहानी। इंतलिकु इला मा कुंतुम बिही तुकज़्ज़िबून, अब जाओ उस चीज़ की तरफ जिसको तुम झुटलाते रहे थे, यानी जहन्नमियों को हुक्म दिया जा रहा है, अब जाओ जहन्नम की तरफ। इन तलेको इला ज़िल्लिन ज़ी सलास शुअब, चलो उधर मैदान हश्र में बहुत धूप और बहुत सख्ती गर्मी होगी, तो जहन्नम दूर से ऐसे नज़र आएगी जैसे कोई साय की जगह है और साय की तीन बड़ी बड़ी फांकें होंगी। इन तलेको इला ज़िल्लिन ज़ी सलास शुअब, ला ज़लीलिन, उसमें कोई साया नहीं है,
वला युगनी मिन अल्लाह, और ना ही वो आग की तपिश से बचाने वाली शय है। दूर से नजर आएगा साया, ये लपकेंगे तेज तेज जाएंगे। इन्नहा तर्मी बिशररिन कल कासुर, वो तो आग है जो इतने बड़े बड़े अंगारे फेंक रही है निकाल कर जैसे कि वो महल हों। कान्नहु जिमालतुन सुफर, या ऐसी चिंगारियां कि जैसे कि ऊंट हों जर्द रंग के। वैलुन यौमइज़िल लिलमुकज़्ज़िबीन, हलाकत और बर्बादी और तबाही है उस दिन जुटाने वालों के लिए। हाजा यौम ला यंतिकून, ये है आज का दिन जिसके ये बोल नहीं सकेंगे। वला यूज़नु लहुम फयातज़िरून, ना उन्हें इजाजत दी जाएगी कि वो कोई बहाने बनाए, इंतजार करें, कोई उज्र तराशें। वैलुन यौमइज़िल लिलमुकज़्ज़िबीन, हलाकत और बर्बादी है उस दिन जुटलाने वालों के लिए। हाजा यौमुल फ़स्ल, ये है फैसले का दिन। जमअनाकुम वल अव्वलीन, हमने जमा कर दिया तुम्हें भी और पहलों को भी। फ़इन कान लकुम कैदुन फ़कीदून, अब अगर तुम्हारे पास कोई चाल है, कोई हरबा है मेरे मुकाबले में, तो लाओ पेश करो, क्या चाल है तुम्हारी। वैलुन यौमइज़िल लिलमुकज़्ज़िबीन, अब दूसरे रुकू की 10 आयतों में फिर अब जो है वो उसका जो रिवर्स साइड दिखाया जा रहा है, अहले ईमान के लिए पहले और फिर दोबारा आएगा कुफार की तरफ। इन्नल मुत्तकीन फी ज़िलालिन व उयून, यकीनन जो मुत्तकी बंदे हमारे हैं वो होंगे साए में और चश्मों में। व फवाकिहा मिम्मा यश्तहून, और ऐसे फलों के अंदर जो उन्हें पसंद होंगे, जिनको खाने को जब ये चाहेगी। कुलू वशरबू हनीयन, और हम कह देंगे खाओ पियो मज़े से, नचता पचता। बिमा कुंतुम तामलून, जो अमल तुम करते रहे थे उसके इनाम के तौर पर। इन्ना कज़ालिक नज़्ज़िल मुहसिनीन, इसी तरह हम बदला दिया करते हैं अपने मुहसिन बंदों को। वैलुन यौमइज़िल लिलमुकज़्ज़िबीन, हलाकत और बर्बादी है उस दिन जुटाने वालों के लिए। फिर वह सकुल मुड़ गया उन्हीं की तरफ। कुलू व तमत्तऊ, ए काफिरो ए मुशरिको, अब इस दुनिया में खिताब हो रहा है, खा लो पी लो, कलीलन थोड़ी सी देर के लिए, अभी तुम्हें दुनिया की जिंदगी जब तक है मोहलत है, खाओ पियो ऐश करो। कुलू व तमत्तऊ कलीलन इन्नकुम मुजरिमून, यकीनन तुम मुजरिम हो। वैलुन यौमइज़िल लिलमुकज़्ज़िबीन, वो दिन आने वाला है जिस दिन तुम्हारे लिए सिवाय वैल के और कुछ नहीं होगा। वइज़ा क़ीला लहुम उर्कऊ ला यरकऊन, जब इनसे कहा जाता है झुको तो झुकते नहीं हैं, रुकू नहीं करते। वैलुन यौमइज़िल लिलमुकज़्ज़िबीन फबिअय्यि हदीसिन बादहु युमिनून, तो अब इस कुरान के बाद और किस चीज़ पर ये ईमान लाएंगे। अगर अब भी आंखें नहीं खुली तो कब खुलेंगी। सूरतुन नबा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अम्मा यतसालून। अब देखिए ये बहुत खूबसूरत अंदाज है कि जब हुजूर ने खबर दी क़यामत आएगी, दोबारा उठाए जाओगे, तो एक हलचल सी मच गई कि क्या कह रहे हैं। जज़ा व सज़ा होगा, सब कुछ होगा, कोई वहाँ छुड़ाने वाला नहीं होगा, तो एक आपस में पूछ गछ शुरू हो गई, जो कह रहे हैं मोहम्मद क्या कह रहे हैं, ये बात वाकई सही है या कहीं इनका दिमागी तवाज़ुन जो है वो बिगड़ गया है, क्या हुआ है। अम्मा, किस चीज़ के बारे में ये आपस में पूछ गछ कर रहे हैं। अनि नबाइल अज़ीम, उस बड़ी खबर के बारे में, क़यामत की खबर बड़ी खबर है। इन्नहा ला इहदल कुबर नज़ीरन लिल बशर, ये हम पढ़ चुके हैं सूरह मुद्दस्सिर में। अल्लज़ी हुम फ़ीहि मुख्तलिफ़ून, जिसके बारे में कि ये कुछ इख्तिलाफ़ राय में मुबतला हो गए, कोई कहता हो ही नहीं सकता, कोई कहता होगा तो सही लेकिन हमारे माबूद हैं, बचाने वाले हैं, हमसे कोई मुहासबा नहीं होगा, हुआ भी तो बस सिर्फ दूसरों की आंखों में धूल झोलने झोंकने के लिए। कल्ला सयालमून, नहीं ये जान लेंगे, अनकरीब हकीकत इन पर मुनकशिफ हो जाएगी। जैसे सूरह काफ़ में हमने पढ़ा है, लकद कुन तफ़ी गफलत मिन हाज़ा फकशफना अनका गिता का फ़बसरों कल यौम हदीद, तुम इससे बड़े महजूब रहे और तुम्हें ये नज़र नहीं आता था कि ये सब कुछ होने वाला है, आज हमने तुम्हारी आंखों के आगे से पर्दा हटा दिया है, आज नज़र आ रहा है ना सब कुछ। कल्ला सयालमून सुम्मक अल्लाह सयालमून, कोई बात नहीं, अनकरीब ही, ज़्यादा देर की बात क्या है, इधर आँख बंद होगी उधर खुल जाएगी। जाहिर बात है कि हर इंसान के लिए तो उस हकीकत के मुनकशिफ होने का वक्त ऐन उसी वक्त है जबकि वह कब्र में उतार दिया गया, आलम बरज़ख की पहली मंजिली पर पता चल जाएगा हकायक क्या है। कल्ला से आलमून सुम्मा कल्ला से आलमून अलम नजल लर्दा बेहादा, क्या हमने ज़मीन को इनके लिए बिछोना नहीं बना दिया। बल जबाल आओतादा, और पहाड़ों को बेखों की तरह गाड़ दिया। व खलकनाकुम अज़वाजा, तुम्हें हमने जोड़ों की शक्ल में बनाया। व जालना नौमकुम सुबाता, और तुम्हारे लिए तुम्हारी नींद को बना दिया तकान रफा करने वाली शय।
वजालना लैला लिबासा, और रात को बना दिया तुम्हारे लिए लिबास ढांप लेने वाली शे। वजालना नहारा माशा, और दिन बना दिया तुम्हारे लिए रोजी कमाने को, माश की जिद्दोजहद के लिए। वह बनैना फौकुकुम सबअन शिदादा, और तुम पर हमने बना दिए सात बहुत मजबूत सात आसमान। वजालना सिराजा व हाजा, हमने सूरज बना दिया एक चिराग बहुत रोशन। वंजलना मिनल मौसिरात मान सज्जाजा, और हमने उतार दिया इन निचुड़नियों वाले से, जो बदलियाँ जो हैं बादल निचोड़ते हैं, जैसे कपड़े को आप निचोड़ते हैं तो पानी गिरता है, तो गोया कि उनको निचोड़ा जाता है, उनसे हमने पानी बरसा दिया है। सज्जाजा छाजों पानी, ले नुखरिजा भी हब्बम व नबाता, ताकि उसके ज़रिए से हम निकालें अनाज भी और दूसरा सब्ज़ा भी। वजन्नातिन अल्फाफा, बड़े घने बागात भी। इन्ना यौमल फसल का न मीकाता, ये सारी तमहीद, ये सारी हमने जो तख्लीक की है, ये सारा जो हमने अपनी नेमतों का दस्तरखान बिछा दिया है, तो क्या कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं? दुनिया में आपका उसूल है कि रिस्पॉन्सिबिलिटीज एंड प्रिविलेजेस गो टुगेदर। तुम समझते हो यहाँ प्रिविलेजेस ही प्रिविलेजेस है, रिस्पॉन्सिबिलिटी कोई नहीं, कोई जवाब दे ही नहीं है। इन यौमल फसल का न मीकाता, वो फैसले का दिन पहले से तयशुदा है, उसका वक्त मुअय्यन है। यौम युनफखु फिस्सूर फतातूना अफवाजा, जिस दिन के फूका जाएगा सूर में और फिर ये आएंगे फौज दर फौज भागे हुए दौड़े हुए। यौम यखरुजूना मिनल अजलास सिरान कान्नहुम इला नुसुबिन युफज़ून। यौम युनफखु फिस्सूर फतातूना अफवाजा व फुतिहत अस्समा फकानत अबवाबा, और आसमान खोल दिया जाएगा और फिर उसमें दरवाजे बन जाएंगे। वसुय्यिरतिल जिबाल फकानत सराबा, पहाड़ चला दिए जाएंगे और वो हो जाएंगी चमकती हुई रेत, जैसे कि सहराओं के अंदर रेत चमक रही होती है। इन जहन्नम कानत में सादा, यकीनन जहन्नम घात में बैठी हुई है, मुंतजिर है, जो उसके लिए वकूद आने वाला है ईंधन, उसका इंतजार कर रही है। लितागीना माबा, जो लोग भी सरकश हैं अपनी हदूद से जिन्होंने तजावुज किया है, उनके लिए वो है ठिकाना। लाबसी नफीहा अहकाबा, रहेंगे वो उसमें कर्न हा कर्न कर्न हा कर्न। ला यज़ूकून फीहा बर्दम वला शराबा, नहीं मिलेगा उन्हें चखने के लिए वहाँ न कोई ठंडी ठंडी से न कोई पीने की चीज़। इल्ला हमीमन, सिवाय खोलते हुए पानी के। वह गस्साका, और बहता हुआ पीप। जज़ाम वफाका, बस यही इनके लिए बदला है पूरा पूरा इनकी हराम खोरियों का, यही कुछ ये करके आए थे और यही अब इन्हें खाने को मिलेगा। इन्नहुम कानू ला यर्जूना हिसाबा, इन्हें तो कोई तवक्को ही नहीं थी कि हिसाब किताब होगा, वो इस उम्मीद में ही नहीं थे कि कोई हिसाब किताब है कोई मुहासबा है। वकज़्ज़बू बे आयातिना किज़्ज़ाबा, फिर जब हमने अपनी आयात बय्यिनात नाज़िल की तो उनको इन्होंने झुठला दिया धड़ल्ले के साथ। वकुल्ल शैइन अहसैनाहु किताबा, और हमने तो हर चीज़ को उसका रिकॉर्ड महफूज रखा हुआ, हर अमल इनका हमारे पास मौजूद है। फ़ज़ूक़ू, तो अब चखो। फलन नज़ीदकुम इल्ला अज़ाबा, अब हरगिज़ हम नहीं इजाफा करेंगे तुम्हारे लिए मगर अजाब में, अजाब की शिद्दत बढ़ती जाएगी, उसकी सख्ती बढ़ती जाएगी और कोई इजाफा नहीं होगा। इसके बरक्स इन्ना लिल मुत्तकीन मफाज़ा, अहले तकवा के लिए कामयाबी होगी, मफाज़ उनको मुराद मिलनी है। हदाय कवा नाबा, बाग होंगे अंगूर होंगे, कवायब अतराबा, और उनके लिए बीवियाँ होंगी नौजवान हम उम्र। बकासन दिहाका, और प्याले होंगे छलकते हुए जाम छलकते हुए। ला यस्मऊना फीहा लगवम वला किज़्ज़ाबा, उन्हें वहाँ कोई लगव बात नहीं सुनने की वजह से कोफ्त नहीं होगी, गुजा ये कि कोई झूठ या कोई इल्ज़ाम। जज़ा मिन रब्बिका, ये बदला होगा आपके रब की तरफ से। अतान हिसाबा, दिया हुआ हिसाब से, उनके आमाल का नतीजा है ये, उन्होंने मेहनतें की थी, उन्होंने इशार किया था, उन्होंने कुर्बानी की थी। रब्बी समावाते वल्लर्द वमा बैनहुमा रहमान, वो रब है आसमानों का भी जमीन का भी और जो कुछ उनके माबैन है उसका भी, और वो अर्रहमान है। ला यमलिकून मिनहु खिताबा, इनमें से किसी को हिम्मत नहीं होगी उससे बात करने की। यौम यकूम रूह वल मलाइकतु सफ्फन, जिस दिन के खड़े होंगे जिब्राइल भी और तमाम फरिश्ते भी, जिब्राइल उनके सरदार हैं, रूहुल कुद्स रूहुल अमीन, कुछ और भी इसका मफहूम लिया गया लेकिन मेरे नज़दीक यही है, वो खड़े होंगे सफ़े बांधे हुए। ला यतकल्लमून, वो भी बात नहीं करेंगे। इल्ला मन अज़न लहुर रहमान, सिवाय उसके कि जिसे रहमान की तरफ से इजाज़त मिल जाए। लीव टू अपील, लीव टू से समथिंग, इजाज़त है।
इल्ला मन अदन लहु रहमान व काला सवाब, और बात भी सही सही करेगा, कोई गलत काम नहीं कहेगा। जालिकल यौमुल हक, ये दिन है सच्चा, शुदनी कतई अटल होने वाला। इज़ा वक़ातिल वाक़िया लैसा लिवक़तिहा काज़िबा, अल्हाक़्क़ा मल्हाक़्क़ा वमा अदराका मल्हाक़्क़ा, ये दिन हक है, होकर रहने वाला है, इसमें किसी शक और शुबे के गुमान को भी अपने जहन में बताने दो। फमन शाह तखदा इला रब्बिही मआबा, तो जो चाहे अपने रब की तरफ अपना ठिकाना बना ले, अभी तो मौका है। इन्ना अंज़रनाकुम, देखो हमने तुम्हें खबरदार कर दिया है, तुम ये नहीं कह सकोगे तुम्हें वार्न नहीं किया गया, यू हैव बीन वार्न्ड। इन्ना अंज़रनाकुम अज़ाबन करीबा, उस अजाब से हमने खबरदार कर दिया जो करीब ही है, कहाँ दूर कहाँ है, वो इधर मरे और हर कब्र जो है वो या जन्नत के बागीचों में से एक बागीचा है और या दो तक के गढ़ों में से गढ़ा है। यौम यंज़ुर अल-मर व मा क़द्दमत यदा, बाकी जब वो क़यामत आएगी और हर इंसान देखेगा कि क्या उसके दोनों हाथों ने आगे भेजा था, व यकूल काफिर, और काफिर कहेगा या लैतनी कुंत तुराबा, काश के मैं मिट्टी होता, मुझे शर्फ इंसानियत मिला ना होता, मरा काश के मादर न जादे, मुझे मेरी माँ ने जना ना होता। सूरतुन नाज़िआत, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अब ये चौथी सूरत है इस तर्ज की, वस्साफ़ात वज़्ज़ारियात वल्मुरसलात, अब ये वन्नाज़िआत, और यहाँ तकरीबन इस पर इजमा है कि यह मुराद यहाँ पर फरिश्ते हैं। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वन्नाज़िआत गर्क़न, कसम है उन फरिश्तों की कि जो इंसानों के जिस्मों के अंदर तैरते हुए जाते हैं और उनकी जानें निकालते हैं। नज़ा, नज़ा खींचना, जान खींचने के लिए। वन्नाज़िआत गर्क़न, खुद अंदर घुसकर, जाहिर बात है कि वो फरिश्ता है, बड़ी लतीफ़ उसका वजूद है। वन्नाज़िआत गर्क़न, गोता लगाकर वजूद में से। वन्नाशितात नश्तन, और ऐसा भी है कि जैसे गिरह खोल दी जाए, खोल देने वाली बात। ये हदीस में आया है कि मोमिन की जान जब फरिश्ता कब्ज़ करता है तो ऐसे महसूस होता है उसे कि जैसे बंद मुंह था एक मश्क का, उसमें से एक कतरा निकल गया बस। और जब वो जान खींचता है, रूह कब्ज़ करता है काफिर की, तो जैसे कि सीख पर से गर्म कबाब खींचा जाता है। तो ये दो मुख्तलिफ कैफियात, लेकिन इसका ताल्लुक जिस्म वाले इस मामले से ना समझिए। आखिरी वक्त आलम नज़ा तो बहुत से नेक लोगों पर भी सख्त आ जाता है, हुजूर पर भी आलम नज़ा जो है वो सख्त आया है, और उसमें बार बार हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रो देती थी, वाह बताओ हाय मेरे अब्बा जान की ये क्या कैफियत है, और हुजूर फरमाते थे कि बेटी आज के दिन के बाद तेरे बाप के लिए कोई सख्ती नहीं है। तो एक है ज़ाहरी जिस्म का मामला, एक है अंदर से जब रूह, जब वो गिरह खुलती है, उस वक्त बिल्कुल बंदा मोमिन के लिए ऐसे होगा जैसे कि एक जो कतरा था बस बंद मश्क में से वो निकल आया। बस साबिहात सबहा, फिर ये फरिश्ते तैरते हुए फिजा में और खला में उस रूह को लेकर जाते हैं। कहाँ लेकर जाते हैं ये आगे आएगा, वैलुल मुतफ़फ़ीन में, सूरतुल मुतफ़फ़ीन में। फस साबिकात सबकन, फिर वो आगे बढ़ते हैं, दूसरे से निकलते हैं। फल मुदब्बिरात अमरा, फिर जो हुक्म होता है उसकी तदबीर करते हैं। ये फरिश्ते इनको कहाँ लेकर जाना है, ये सिज्जीन में जाने वाली जान है या ये कि आला इल्लियीन में जाना है, वो सब उसके मुताबिक करेंगे। इसके आगे जो कसम का जवाब है वो महजूफ है, इन दीन अला वाक़िअ इन्नमा तुअदून अला सादिक, सूरह ज़ारियात में, सूरह मुरसलात में उसे वाज़े कर दिया, यहाँ अब उसे हज़फ़ कर दिया। यौम तर्जुफ़ अर्राजिफ़ा, जिस दिन के ये कांपेगी एक मरतबा कांपने वाली ज़मीन, ज़लज़ला। या अय्युहन नासु तक़ू रब्बकुम इन्न ज़लज़लत सात शैउन अज़ीम, यौम तरौनहा तज़हलु कुल्लु मुर्ज़िअतिन अम्मा अर्ज़अत व तदअउ ज़ातु कुल्लि हमलिन हमलहा व तरन नासा सुकारा व मा हुम बिसुकारा वलाकिन अज़ाबल्लाहि शदीद। यौम तर्जुफ़ अर्राजिफ़ा तत्बउहा अर्राजिफ़ा, दूसरा फिर नफ़ा होगा, फिर उसके पीछे एक और आएगा। क़ुलूब यौमइज़िन वाजिफ़ा, कितने ही दिल होंगे उस रोज़ धड़कते हुए खौफ के मारे। अबसारुहा ख़ाशिया, उनकी निगाहें होंगी ज़मीन में गड़ी हुई। यक़ूलूना आइन्ना लमर्दूदूना फ़िल हाफ़िरा, और वो कहते होंगे क्या हमें कहते हैं कि क्या हमें लौटा दिया जाएगा उल्टे पाँव, फिर हम मरने के बाद दोबारा फिर जिंदा कर दिए जाएंगे। अज़ा कुन्ना इज़ामन नख़िरा, क्या बात कर रहे हो,
क्या जब हमारी खोखली हड्डियां रह जाएंगी और कुछ नहीं होगा, वो सीधा खोखली हड्डियां। कालो तिल का इधन कर रतुल खासिरा, तमस्सुर के अंदाज में कहते थे ये तो भाई बड़े घाटे का सौदा होगा। फिर फइन्नमा हिय ज़जरतुन वाहिदा, तो ये तो बस एक ही डांट होगी, वो तीसरा जो नफका होगा, नफका जो है बांस का एक डांट। फ़ैज़ा हुम बिस्साहिरा, वो सब के सब खड़े होंगे एक चटियल मैदान में। हल अता का हदीस मूसा, क्या तुम्हें मूसा की खबर पहुंची? इज़ नादाहु रब्बहु बिलवादिल मुकद्दस तुआ, याद करो जब उसको पुकारा था उसके परवरदिगार ने उस मुकद्दस वादी में जिसका नाम तुआ है। अब ये कई मरतबा तफसील से हम पढ़ चुके हैं, लेकिन अब देखिए कि शुरू में ये बात आ रही है तो इतनी मुख्तसर आ रही है। इब्तदाई सूरतें हैं, जाहिर बात है छोटी सूरतें हैं, उनमें तो आएगा तो इसी इख्तसार के साथ, इसी की तफसील है। सूरह ताहा में है, सूरह कसस में है, सूरह आराफ में है। इज़ा बिला फिरौन इन्नहु तगा, तो उन्होंने अल्लाह ने जो निदा किया था, इज़ नादाहु रब्बहु बिलवादिल मुकद्दस तुआ, इज़ा बिला फिरौन इन्नहु तगा, जाओ फिरौन की तरफ। अब ये रसूल बन गए, इन्नहु तगा, वो बहुत सरकश हो गया है। फ़कुल हल लका इला अन तज़क्का, और जाकर कहो कि भाई है कोई इरादा तुम्हारा कि तुम अपने आप को पाक कर लो, साफ कर लो, अपने अकायद, अपने ख्यालात, अपने आमाल, अपना किरदार। वाहदिया का इला रब का फतख्शा, और मैं तुम्हारी रहनुमाई करूँ तुम्हारे रब की तरफ, ताकि तुम्हारे अंदर भी खशियत पैदा हो जाए, अल्लाह का खौफ, अल्लाह का तकवा, अल्लाह की खशियत। फ़राहुल आयत अलकुबरा, और उसने दिखाया उसको बहुत बड़ी निशानी, यानी जो मौजदा देकर भेजे गए थे सांप वाला मौजदा, वो दिखाया। फ़कज़्ज़ब वअसा, लेकिन उसने झुटला दिया और नाफरमानी की। सुम्मा अदबरा यसअ, फिर उसने पीछ मोड़ी कोशिश करते हुए, भाग दौड़ करते हुए, यानी तमाम मुल्क से तमाम माहिर जादूगरों को बुलाने के लिए। फहशरा फनादा, और फिर जमा किया अपनी अपनी रईयत को, और उसने पुकार लगाई, हांक लगाई। फकाल अन रब्बुकुम अलआला, मैं हूं तुम्हारा सबसे बुलंद मालिक और रब। अब देखिए इसके मानी क्या है, यहां पर उसका ये दावा ये नहीं हो सकता था कि मैंने इस कायनात को पैदा किया या तुम्हें पैदा किया। वहां ऐसे भी बड़े बूढ़े होंगे जिन्होंने इसे पैदा होते हुए देखा होगा, कब ये जिनकी विलादत शरीफा हुई थी। मतलब क्या था वो जो कि इससे पहले हम पढ़ाए हैं, ये है शिर्क, सियासी शिर्क, हुकूमत मेरी है। अलैसा ली मुल्क मिस्र वाहदिल अनहार व तजरी मिन तहती, हुक्म देने का इख्तियार मेरा है, मैं जिसे चाहूं दूं, जिसे चाहूं रोक दूं, जिसके जो चाहूं कानून बना दूं। हाकमियत का दावा खुदाई का दावा है। यह दावा था नमरूद का, यह दावा था फिरौन का, बाकी खालिक के अर्ज़ो समा होने का किसी का दावा नहीं था, बल्कि उनके अपने भी थे, माबूद थे। उसमें आया है कि क्या तुम छोड़े रखोगे मूसा को, कि छोड़ दे तुम्हें भी और तुम्हारे माबूदों को भी। यदा रका व आलिहता का, तो उस फिरौन के भी आलिहा थे, लेकिन सियासी शिर्क। और यह सियासी शिर्क जिस कदर ग्लोबलाइज हुआ है आज के दौर में, पूरा ग्लोब इस शिर्क के अंदर मुब्तला है। पॉपुलर सॉवरेंटी, पहले वो टनों गंदगी किसी एक शख्स के सर पे रखी होती थी, फिरौन साहब के सर पर रखी हुई है वो हाकमियत की गंदगी। अब उन्होंने किया कि इसको तोला तोला माशा माशा सब में बांट दो। और इबलीस की मजलिस शूरा में अल्लामा इकबाल ने किस कदर खूबसूरत ताबीर की है, हमने खुद शाही को पहनाया है जमहूरी लिबास, जब जरा आदम हुआ है खुद शनासो खुद निगर। उसी को बदल दिया, हमने शक्ल बदल दी है। कुफर वही था, इंसानी हाकमियत। अलै सली मुल्क मिस्र, क्या मिस्र की पादशाही मेरी नहीं है? वहादे लनार और तजरी मिन ताहती है, सारा इरीगेशन का सिस्टम ये मेरे कंट्रोल में, जिसको चाहूंगा पानी लेने दूंगा, जिसको चाहूंगा रोक दूंगा। फकाल अना रब्बुकुम अलआला फअखذه الله نكال الآخرة والأولى, तो पकड़ लिया उसे अल्लाह ने सजा में, आखिरत की भी और पहली की भी, यानी दुनिया की भी सजा। दुनिया में गर्क हुआ अपने पूरे लाओ लश्कर समेत, आखिरत में जो होना है वो नक्शा हम देख चुके हैं बहुत मरतबा सूरह यूनुस में खास तौर पर। इन नफी ज़ालिक लइबरत लिमन यख्शा, इसमें यकीनन सबक है। ये इबरत कहते हैं उबूर से बना है। उबूर किसे कहते हैं? दरिया को उबूर करना, इस किनारे से उस किनारे पहुंच जाना। इबरत का मतलब है एक चीज को देखकर किसी और हकीकत को समझ लेना, ये इबरत है। इन नफी ज़ालिक लइबरत लिमन यख्शा, सबक है किसके लिए? जिसके दिल में कुछ भी डर है।
آنتم اشد خلقا ام السماء. اب چونکہ اصل بات تو یہ تھی کہ انسان کیسے پیدا ہو جائیں گے, کیسے باعث بادل موت ہو جائے گا, اب اس کا جواب آ رہا ہے. اے انسانوں, انتم اشد خلقا ام السماء, کیا تمہارا بنانا زیادہ مشکل تھا اور اب بھی مشکل ہے, یا اس آسمان کا بنانا؟ بنا اس نے اسے بنایا ہے. رفع سمکہا فسواہا, اس کے گنبد کو بلند کیا ہے اور پھر اس کا تصویہ کیا ہے, اس میں توازن رکھا ہے. وَأَغْطَشَ لَيْلَهَا وَأَخْرَجَ دُحَاهَا, اس کی رات کو اندھیرا کر دیا ہے اور اس کی دن کی دھوپ کو اور روشنی کو نکالا ہے. وَالْأَرْضَ بَعْدَ ذَلِكَ دَحَاهَا, پھر اس نے زمین کو بچھا دیا ہے. اخرج منہا ماہا, اسی میں سے نکالا ہے اس کا پانی. ومرعاہا, اب نوٹ کیجئے, اخرج منہا ماہا, یہ پانی کہاں سے آیا ہے؟ زمین کے اندر سے آیا ہے. لیکن کب کی بات ہو رہی ہے یہ؟ یہ اس وقت کی نہیں, بلکہ جب کہ یہ زمین ایک ناری کرہ تھی, پھر ٹھنڈی ہوئی. ٹھنڈی ہونے میں اسی کے بخارات نکل کرتے ہیں کہ جس نے گیسوس جو ہے بلینکٹ, اس کی جس کو ہم فضا کہتے ہیں ایٹماسفیئر, اس کے اندر وہ گیسز تھی, یہی سے نکلی ہیں اور وہاں جا کر ان میں پانی بنا ہے, ہائیڈروجن اور آکسیجن نے مل کر, اور پھر وہ برسا ہے. تو پانی نکلا کہاں سے؟ زمین سے نکلا. البتہ اب اس کی سائیکل ہے, اب سورج جو ہے سمندروں کے اندر پانی ہے ان کو بھاپ بنا کر لے جاتا ہے بخارات کی شکل میں, ہوائیں ان کو پھر منتشر کرتی ہیں, وہ پھر کہیں جا کر پہاڑوں پر برف بن کر گرتا ہے, کہیں بارش بن کر گرتا ہے, وہ پانی چلا آ رہا ہے. اور جو بڑے بڑے گلیشیئرز ہیں پہاڑوں کے اوپر سمندر جو برف ہیں, وہ گویا کہ اوور ہیڈ ٹینکس ہیں ہمارے لیے, پوری دنیا کے لیے. وہیں سے رس رہا ہے پانی, چھوٹی چھوٹی نالیوں سے آتا ہے, وہ ملتے ہیں, پھر نالے بن جاتے ہیں, پھر دریا بن جاتے ہیں, اور وہ دریا پھر جو ہے دھوتے ہوئے اس زمین کو صاف کرتے ہوئے, بارش برس رہی ہے فضا کو صاف کرتی ہے, اور پھر وہ پانی پھر دوبارہ سمندر میں جا رہا ہے. اخراجا منہا ماہا, اسی میں سے نکالا ہے اس کا پانی بھی. وہ مرآہا, اسی میں سے اس کا جو بھی چارہ نکالا ہے جس کو کھا رہے ہیں تمہارے احبانات. والجبال ارساہا, اور اس نے پہاڑوں کو قائم کر دیا. متاع لکم ولانعامکم, یہ سارا ساز و سامان ہے ضرورتیں پوری کرنے کے لیے تمہارے لیے اور تمہارے چوپایوں کے لیے. فاذا جاءت الطامۃ الکبریٰ, تو جب وہ آ جائے گا بڑا ہنگامہ قیامت. یوم یتذکر الانسان ما سعا, اس روز ہوش آئے گی انسان کو کہ میں کیا کر کے لایا تھا, کس چکر میں پڑا رہا, میں تو گم ہو گیا تھا دنیا میں. بل هل ننبئكم بالاخسرین اعمالا الذين ضل سعيهم في الحياه الدنيا, اے نبی ان سے پوچھیے ہم بتائیں سب سے زیادہ گھاٹے میں کون رہے, اپنی سعی و جہد بھی ہے, بھاگ دوڑ بھی ہے, خون پسینہ ایک ہو رہا ہے, دن رات ایک ہو رہے ہیں, لیکن وہ سب اس دنیا ہی کے لیے, ان کی ساری سعی و جہد بھٹک کر رہ گئی, گم ہو کر رہ گئی اس دنیا کے اندر. وہم یحسبون انہم یحسنون صنعا, اور سمجھتے وہ یہ کہ تو بڑے کامیاب ہے, بہت اچھا ہمارا بزنس پھیل رہا ہے, ایک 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 مل تھا دو ہو گئے, دو کے تین ہو گئے. یحسبون انہم یحسنون صنعا, تو فرمایا فاذا جاءت الطامۃ الکبریٰ, وہ بڑا ہنگامہ جب آئے گا. یوم یتذکر الانسان ما سعا, سب اب یاد آ جائے گا, ہوش ٹھکانے آ جائیں گے, جو کمایا تھا. وہ برزت الجحیم لمن یرا, اور نکال باہر کی جائے گی جہنم دیکھنے والوں کے لیے. فاما من طغا وآثر الحیاۃ الدنیا فإن الجحیم هی المأوى, یہ ذرا آیتیں اچھی طرح ہر شخص سن لے اور دل میں گرہ دے لے. جس نے طغیانی کی, سرکشی کی روش اختیار کی, طغا طغیانی, ایک مقام بندگی ہے, اس مقام بندگی سے آپ اٹھے, آپ طغیانی میں, آپ طاغوت بن گئے, آپ کا کام ہے اللہ کی بندگی. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, اس مقام بندگی سے اٹھ کر آپ نے اپنا اختیار, اپنی مرضی, اپنی سوچ, میری سوچ, میں بناتا ہوں قانون, میں ہوں حاکم, میں ہوں مالک, آپ طغا ہو گئے, طاغوت بن گئے. وآثر الحیاۃ الدنیا, اور جس نے ترجیح دی دنیا کی زندگی کو. فإن الجحیم هی المأوی, تو جہنم ہی اب اس کا ٹھکانہ ہے. وأما من خاف مقام ربه, اور جو شخص ڈرتا رہا اپنے رب کے حضور میں کھڑے ہونے کے خیال سے کہ ایک روز کھڑے ہونا ہے, پروردگار کے سامنے حاضری ہوگی, پیشی ہوگی. یومئذ تعرضون لا تخفى منکم خافیا, اس دن تمہاری پیشی ہوگی اور کوئی چیز تمہاری مخفی نہیں رہے گی.
तो उस दिन के ख्याल से जो डरते रहे, अम्मा मन खाफ मकाम रब्बिही वनहन नफ्स अनिल हवा, और उन्होंने अपने ख्वाहिश नफ्स की बागे खींच कर रखी, रोके रखा उन्हें उन चीजों से कि जो ख्वाहिशात हैं नफ्स की मरगूबात हैं। मुंह जोर घोड़ा जो है ये नफ्स का लगाम दिए रखी, उनकी लगाम खींच कर रखी। अल्लाहुम्मा रब्बना जअलना मिनहुम, अल्लाहुम्मा रब्बना जअलना मिनहुम, फइन्नल जन्नत हियल मावा, उनका ठिकाना जन्नत है। यसअलूनक अनिस साअह, ए नबी आपसे पूछते हैं क़यामत के बारे में, अय्याना मुर्साह, वो कब लंगर अंदाज होगी, कब आएगी, फी मानता मिन ज़िक्राह, आपका क्या ताल्लुक है इस बात के जिक्र से कि कब आएगी, ये आपका काम नहीं है। इला रब्बिका मुंतहा, वो उसकी खबर जो है कि वो कब आएगी, वो तो आपके रब ही की तरफ है, उसी का इंतहा जो है रब की तरफ है और कोई नहीं जानता। इन्नमा अंता मुंज़िरु मन यख्शाहा, आप तो बस है सिर्फ खबरदार करने वाले जो उससे डरते हो, खबरदार करें जो उससे डर जाए, डरते हो या डर जाए, पहले से कोई खौफ है वो बढ़ जाएगा, खशियत बढ़ जाएगी, तकवा बढ़ जाएगा, और अगर दिल के अंदर पहले से नहीं भी था लेकिन ये कि दिल मरा नहीं था, रूह जो है परवर्टेड नहीं हुई थी, तो उसके दिल में तो खशियत पैदा हो जाएगी। कान्नहुम यौमा यरौनहा, ये ऐसे होंगे जिस दिन के उसे देखेंगे जब वो क़यामत सामने आ जाएगी, लम यलबसू इल्ला अशियतन अव दुहाहा, कि नहीं रहे इससे पहले वो मगर कोई एक शाम या उसकी सुबह भी। पूरी ज़िंदगी जो नज़र आएगी, जैसे आज हमें नज़र आता है, 5 साल की उम्र का वाक़या ऐसे नज़र आता है जैसे कल हुआ, जो भी याद है वो तो कल की तरह याद है। इसी तरीके से सारी ज़िंदगी ऐसे महसूस होगी, कान्नहुम यौमा यरौनहा लम यलबसू इल्ला अशियतन अव दुहाहा। सूरत अबस, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अबस व तवल्ला अन जाहुल अमा वमा युद्रीक लअल्लहु यज़्ज़क्का औ यज़्ज़क्करु फतन्फ़अहु ज़िक्रा अम्मा मन इस्तग़ना फअन्ता लहु तसद्दा व अम्मा मन जाअका यस्आ व हुवा यख्शा फअन्ता अन्हु तलह्हा कल्ला इन्नहा तज़किरा फमन शाअ ज़करा في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة صدق الله العظيم। ये जो सूरह मुबारका है इसके बारे में बाज़ हज़रात को जो अपने ख्याल में चाहते हैं कि हुजूर का मकाम जो है जितना बुलंद से बुलंद हो रखा जा सके, तो उसकी इधर उधर की तावीलें करने की कोशिश करते हैं, लेकिन इसमें कोई शक नहीं है कि ये वाकया बिल्कुल इसी तरह पेश आया जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है और इसकी कतन कोई तावील करने की ज़रूरत नहीं। देखिए, नबी का मामला ये होता है, रसूल का मामला ख़ास तौर पर, कि उसे देखना होता है कि मुझे एक अजीम जो मेरे ऊपर ज़िम्मेदारी डाल दी गई है इसके पूरा करने के लिए बेहतर रास्ता कौन सा है। अब जाहिर बात एक माशरा है, उस माशरे के अंदर तबकात हैं, डिफेक्टो हैं, आपके लिए तो वो गिवन है, आपने खुद तो पैदा नहीं किए हैं, मौजूद हैं। अब उनमें जाहिर बात है जो लोग ज़्यादा असर और रसूख रखने वाले हैं, उनमें से एक अगर ईमान ले आए तो वो दूसरे अवाम उन्नास में से बीसियों और दसियों के मुकाबले में ज़्यादा अहम हो जाएगा। मोटी सी बात है, इसमें कोई राज वाली बात तो है नहीं। इसलिए हुजूर ने दुआ की, झोली पसार कर दुआ की, परवरदिगार उमर इब्न खत्ताब और अमर इब्न हिशाम यानी अबू जहल में से एक को तो मेरी झोली में ज़रूर डाल दे। ये वैसे लोग हैं, अपने माशरे में असर और रसूख रखने वाले हैं, हैसियत है, तकड़े हैं, तो अगर इनमें से कोई ईमान ले आए तो तकवीयत हासिल होगी। तो नतीजा ये निकलता था कि हुजूर ऐसे लोगों की तरफ ज़्यादा रागिब रहते थे, तवज्जो फरमाते थे। फिर ख़ास तौर पर जो लोग अपने साथी ईमान ले आए हैं, अब ये तो जाहिर बात है वो तो अपने ही हैं, आदमी बसा औकात कुछ ज्यादती कर बैठता अपनों के ऊपर, और उसकी अपनाइयत ही दर हकीकत कि ये तो अपना है, इसको कोई बात नहीं, सह जाएगा, बर्दाश्त कर लेगा और ये समझ लेगा कि इसमें कोई मसलहत होगी। तो अगर इस तरह का रवैया हो तो ये बिल्कुल मंतकी है, समझ में आने वाली बात है कि एक रोज़ हुज़ूर के पास कुछ कुरैश के सरदार बैठे हुए थे, गुफ्तगू कर रहे थे। अब्दुल्लाह इब्ने उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नाबीना साहबी हैं, वो आ गए। अब ये कि भारत नाबीना थे लेकिन ये कि बहरे तो नहीं थे, अंदाज़ा तो उन्हें भी हो गया होगा कि इस वक्त गुफ्तगू हो रही है किन लोगों से हो रही है, और जो नाबीना होते हैं अल्लाह ताला उनकी कोई और एक रंग तेज़ कर देता है, कंपनसेट तो करता है ना उनको। तो उन्हें ये चाहिए था कि उस वक्त वो खामोश रहते। उन्होंने ये किया, बार बार हुजूर को अपनी तरह मुतवज्जे कर रहे, हुजूर उनसे गुफ्तगू कर रहे हैं इस वक्त,
इस पर कुछ नागवारी के आसार पैदा हुए, हुजूर के तेवरे पर बल पड़ गए और हुजूर उनकी तरफ मुतवज्जे नहीं हुए। वो बददिल होकर वहाँ से उठकर चले गए। इस पर फिर ये कह लीजिए हुजूर का लफ्ज़ एताब, ये एताब नाजिल हुआ मुझ पर, इसलिए कि उसके बाद फिर जब कभी भी आते थे अब्दुल्लाह इब्ने मक्तूम तो हुजूर फरमाया करते मरहबा बिल्लज़ी आतमनी अल्लाहु फी, मरहबा उस शख्स के लिए जिसके बारे में अल्लाह ने मुझ पर एताब फरमाया है। अब इसमें यह तावील करना कि ये हुजूर के मकाम तो ये हो ही नहीं सकता, अनहोनी बात है, इधर से उधर से, कतई कोई ज़रूरत नहीं। ये रसूल भी बशर होता है, बशर होने के अलावा मैंने आपको बताया है ये दावत का तकाजा है। अब जो ये हमारे उस वक्त के जो साथी थे, गरीब जो हुजूर के साथी थे और जो जिनको पीटा जा रहा था, मारा जा रहा था, जो मजदूर थे, जो वहाँ के ग़ुलाम थे, जाहिर बात है कोई साहिब हैसियत, कोई शख्स ईमान ले आता तो उनकी तकालीफ में कमी होती, उन्हें एक तरह की सपोर्ट मिलती। इसलिए जहाँ तक नीयत का मामला वो बिल्कुल ठीक था। अलबत्त ये कि किसी वक्त ऐसा होता है कि नेक नीयती के साथ भी नेकी का जज्बा भी एक हद एतदाल से तजावुज़ कर जाता है। और ये कायदा है कि हसनातुल अबरार सय्यातुल मुकर्रबीन, ये दर्जात की बात है, ये बात आम आदमी करता कोई बात नहीं थी, ये बात मोहम्मद से सरजद हुई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अल्लाह ताला अपने बड़े बंदों की जो है छोटी खताओं के ऊपर भी ऐसा अंदाज इख्तियार करते हैं कि जैसे उनसे बहुत बड़ी खता हो गई। तो ये है, सारे मसाइल सामने हो तो फिर कोई ज़रूरत किसी तावील की नहीं। अबसा व तवल्ला, अब बार बार जो उन्होंने मुतवज्जे किया होगा तो हुजूर का कि चेहरे पर कुछ थोड़ी सी नागवारी से शिकने पड़ गई और आपने उनकी तरफ खिताब नहीं किया, फिर मोड़ उनका मेरी तरफ देखिए, वो देखकर फिर ये माथे पर शिकने लेकर आपने फिर मुंह मोड़ लिया। अनजाहुल आमा, इस बात पर कि उसके पास एक नाबीना आया, वमा युद्री का लाल लहू यज़्ज़क्का, नबी आपको क्या मालूम कि उसे वो तज़क्का तज़किया हासिल करता, वो बुलंद मकामात आपकी गुफ्तगू से इस्तिफादा करके अपने अपने दर्जात बुलंद करता, और यज़्ज़क्कर फ़तनफ़ाउ ज़िक्रा, या ये कि वो नसीहत अख़ज़ करता उसे वो नसीहत मुफीद होती। अम्मा मन इस्तग़ना, आपका मामला ये है कि जो मुस्तग़नी है, सुनने को तैयार नहीं है, फ़ानता लहू तसद्दा, तो आप उनके फ़िक्र में रहते हैं, आप उनके पीछे अपने आप को हलकान करते हैं, ये लोग जो हैं ये तो आपकी बात सुनने को तैयार नहीं है। वमा अलैका अल्लाह यज़्ज़क्का, और अगर वो पाकी इख्तियार नहीं करते तो आपके ऊपर कोई इल्ज़ाम नहीं, आपसे पूछ गछ नहीं होगी। वह अम्मा मन जाकर यसा, और वो कि जो आया है आपके पास दौड़ कर चल कर आया है, भाग कर आया है, वह हुआ यक्षा, उसके दिल में खशियत भी है, फ़ानता हो तलाखा, तो आप उससे कुछ इस्तग़ना और तगाफुर बरत रहे हैं, कल्ला ऐसा ना कीजिए। इन्नहा तज़किरा, ये कुरान तो एक याद दहानी है, फमन शाज़ा करा, जो चाहे इससे नसीहत अख़ज़ कर ले। अबू जहल नहीं करता, दफ़ा हो, अबू लहब नहीं करता, दफ़ा हो, जो करना चाहते हैं आपकी तवज्जो उधर होनी चाहिए। जैसे सूरह कहफ़ के अंदर आया वस्मिर नफ्सक माल लजीन यदून रब्बहु बिलगदात वल अशी युरीदून वजहहु वला तादु ऐनाका अनहु तुरीदु ज़ीनतल हयातिद दुनिया वला तुति मन अग़फ़लना क़ल्बहु अन ज़िक्रिना वत्तबा हवाहु फकान अमरुहु फुरुता। तो ये मुख्तलिफ मौक़े पर ये बात आई है, लेकिन जाहिर बात है कि हुज़ूर माज़ अल्लाह सुम्मा माज़ अल्लाह सुम्मा माज़ अल्लाह किसी ज़ाती गर्ज़ की वजह से तो नहीं, और ये हमेशा होगा दावतों में, तहरीकों में, जाहिर बात है हर सतह के लोग होते हैं। अब जो भी दाई कोई है, कोई किसी जमात का अमीर है, अब उसका वही रंग होगा, और वो चूंकि एक कंपल्शन है कि जो लोग माशरे में ज़्यादा मुअस्सिर हैं, साहिब हैसियत हैं, उनका ईमान ले आना, उनका साथ आ जाना, किसी तहरीक में शामिल हो जाना, वो उस तहरीक के लिए, अपने लिए नहीं, ज़ात के लिए नहीं, उस तहरीक के लिए, उस दावत के लिए, उस मकसद के लिए यकीनन मुफीदतर है। इस हवाले से मामला रहेगा, और इसमें यकीनन फिर ऐसा होता है कि दूसरे तबकात के लोग जो हैं वो फिर उसे महसूस करते हैं, मुग़ायरत सी हो जाती है। तो ये दर हकीकत दुनिया में भी यूँ समझिए कि हर एतबार से ये पुल सरात जिसे हम कहते हैं कि उसको बाल से ज़्यादा बारीक और तलवार की धार से ज़्यादा तेज़ होगी, वो दुनिया में भी है। दो इंतहाओं का मामला हर वक्त रहता है। कोई शख्स जो है वो अपनी खुददारी इज्जत नफ्स की वजह से एक रवैया इख्तियार करता है, दूसरा समझता है मुतकब्बिर है ये। एक शख्स है जो किसी के साथ मुलायमत से पेश आता है, दूसरा समझता है मेरी खुशामद कर रहा है, चापलूसी कर रहा है। तो इन दोनों चीज़ों के अंदर तकब्बुर और खुददारी, बस यूँ समझिए कि कदम में फासला दारन, बल्कि कदम भी बड़ी शह है, वो बारीक बाल ही है दरमियान में, कि खुददारी किसे कहते हैं और तकब्बुर किसे कहते हैं। तो इसमें यह है कि हर मामले के अंदर कोशिश होनी चाहिए दरमियानी रास्ते की, जितनी भी इंसान कर सके। यहाँ जिस शान के साथ कुरान का जिक्र हुआ है
कि इस कुरान मजीद को भी आप अपना जिस तरीके से अपनी फ़र्ज रिसालत की अदायगी के लिए जिस तरह आप अपने आप को हलकान कर रहे हैं, उसमें एक पहलू और भी है, इस कुरान की भी तौहीन हो रही है। इस कुरान को भी लिए लिए आप फिर रहे हैं, उनको दे रहे हैं, पढ़ो और सुनो और समझो, फिर मैं सुनाता हूँ, फिर सुनाता हूँ। कल्ला इन्नहा तज़किरा फ़मन शाअ ज़करा, नहीं नहीं नहीं, ये तो एक नसीहत है, जो चाहे अख़ज़ करे, जो नहीं करना चाहता दफ़ा हो। फ़ी सुहुफ़ मुकर्रमतिन, और ये कुरान असल में तो है बड़े बाइज़्ज़त सहीफ़ों में, बल्कि ये चौथा मकाम आ गया, अगरचे यहाँ पर लफ्ज़ नहीं आया है वो, जैसे कि हम पढ़ चुके हैं हवामीम के सिलसिले में, ये कुरान कहाँ है, वइन्नहु फ़ी उम्मिल किताब लदैना लअलियुन हकीम, ये तो उम्मिल किताब के अंदर है, जो हमारे पास है और बड़े बुलंद मकाम पर है। और सूरह वाकिया में हम पढ़ चुके हैं ये कुरान कहाँ है, फ़ी किताब मकनून ला यमस्सुहु इल्लल मुतहरून, ये तो छुपी हुई किताब में है, मख्फी किताब में है, इसे छू ही नहीं सकते मगर सिर्फ वही जो निहायत पाकबाज हैं। कौन है निहायत पाकबाज? फरिश्ते। उनके साथ नफ्स हमारा है ही नहीं, उनके साथ वो आलम खल्क का कोई तकाजा है ही नहीं, वही है कि जो उसके वहाँ पर जो है उनके सामने वही लिखने वाले, ये भी आ जाएगा लिखने वाले, आगे चलकर आएगा वो, ये कुरान कहाँ है, बल हुवा कुरआनुन मजीदुन फी लौह महफूज, तो लौह महफूज किताब मकनून उम्मुल किताब, असल कुरान वहाँ, जैसा कि बारहा मैंने कहा ये तो कुरान की मुसद्दका नकूल है जो अल्लाह ने हमें फराहम कर दी, असल कुरान वहाँ है, उसी का तस्करा यहाँ हो रहा है। फ़ी सुहुफ़ मुकर्रमतिन, वो उम्मुल किताब जो है वो तो बड़े मुकर्रम बड़े मुअज़्ज़ज़ बाइज़्ज़त वर्कों में है, मरफुआ बुलंद बाला मुतहरा निहायत पाक, बेअदी सफ़रतिन, वो उनके हाथों में है लिखने वाले फरिश्ते, वहाँ से नकलें तैयार कर करके भी तो आखिर भेज रहे हैं ना वो, बेअदी सफ़रतिन किरामिम बररा, और वो ख़ुद भी बड़े बाइज़्ज़त हैं बड़े नेक हैं। तो ये है कुरान मजीद का मकाम, तो आप इस कुरान मजीद के साथ भी उसके मकाम को समझते हुए मामला कीजिए, जो इसकी तौहीन करता है उसे दफ़ा कीजिए, उसको मुँह ना लगाइए, और आप तो अपने आप को जो भी आपके पास चल कर आए और जो वाकईतन तालिब हो हिदायत के और नेकी के और तक्वा के, उन पर तवज्जो दीजिए। क़ुतिल अल-इंसानु मा अकफ़रा, हलाक हो जाए ये इंसान किस कदर ये नाशुकरा है, मिन अय्य शैइन खलक़ा, कभी सोचे ये अल्लाह ने उसे किस चीज़ से पैदा किया है, मिन नुत्फा एक बूंद से, खलक़ाहु उसे बनाया, फ़क़द्दरहु उसका एक अंदाज़ा मुकर्रर कर दिया। देखिए हर इंसान का एक अंदाज़ा है, शाकला, आज हम समझते हैं जीन्स हैं, हर शख्स को जो जीन्स मिले हैं उसी के हिसाब से उसका शाकला वजूद में आएगा, या तो उसको जो जीन्स मिल रहे हैं माँ से और बाप से, और या फिर यह है कि जिस माहौल में अल्लाह ने उसको पैदा किया उससे उसका एक शाकला वजूद में आता है। तो फरमाया कि उसका फिर एक अंदाज़ा भी हमने मुकर कर दिया, सुम्मा सबीला यस्सरा, फिर हमने आसान कर दिया उस पर रास्ता। इसमें यह भी है मानी लिए गए हैं कि माँ के पेट से अब किस कदर ये मरहला सख्त है, उसका वो रास्ता जो इसका निकलने का है किस कदर सख्त है, किस कदर इंसान के लिए वाकईतन एक वजूबा है, तो उसको वो रास्ता उसके लिए आसान कर दिया। लेकिन यह कि पूरी ज़िंदगी का रास्ता भी है, सुम्मा अमाता फाकबरा, फिर उस पर मौत वारिद की और फिर उसे कब्र में दाखिल कर दिया, सुम्मा इज़ा शाअ अंशरा, फिर जब चाहेगा उसे उठा लेगा। अब इसमें जो असल है रिदम को देखिए, जब उसने ये किया फिर ये किया फिर ये किया फिर ये किया फिर, तो क्या यही मुश्किल है कि दोबारा उठा नहीं सकता। क़ुतिल अल-इंसानु मा अकफ़रा मिन अय्य शैइन खलक़ा, मिन नुत्फ़ा खलक़हु फ़क़द्दरहु सुम्मा सबीला यस्सरहु सुम्मा अमातहु फ़अक़बरहु सुम्मा इज़ा शाअ अंशरा कल्ला लम्मा यक़ज़ी मा अमरा, कोई नहीं, लेकिन इसने ताहाल वो बात पूरी नहीं की जिसका कैसे हुक्म दिया गया था। फल यंजुर इंसान इला ताम ही, तो अभी अगर कोई शक है तो ज़रा इंसान गौर करे उसे किस तरह पैदा किया था, अब उसके लिए गिज़ा कहाँ कहाँ से अल्लाह दे रहा है उसका पैदा करने वाला। फल यंजुर इंसान इला ताम ही, वो ज़रा अपने खाने को देखो गिज़ा को देखे, अन्ना सबबनल मा सबन, हमने आसमान से बारिश बरसाया जैसे कि बरसाया जाता है पानी बरसाया, सुम्मा शककनल अर्दा शक्कन, फिर हमने ज़मीन को फाड़ा जैसे कि वो फटती है उसमें से वो फिर कोंपलें निकली हैं, फ़म्बतना फ़ीहा हब्बन, हमने उगा दिए उसमें अनाज, वइनबन वक़ज़बन, और उसमें अंगूर भी और मुख्तलिफ़ तरकारियाँ भी ककड़ियाँ वगैरह,
و زیتون اور زیتون و نخل اور کھجوریں و حدائق غلبن اور بڑے گھنے اور گنجان باغ و فاکہتن اور میوے و امن اور چارہ تمہارے جانوروں کے لیے متاع لکم ولانعامکم, یہ تمہاری ضروریات کی بہم رسانی ہے تمہارے لیے بھی اور تمہارے چوپایوں کے لیے بھی. کس قدر یہ مضامین جو ہے مل رہے ہیں سورہ نازعات کے اور عبس کے. فَإِذَا جَاتِ الصَّاخَّةُ, وہاں کیا تھا؟ فَإِذَا جَاتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى, یہاں آیا فَإِذَا جَاتِ الصَّاخَّةُ, جب وہ آ جائے گی کان پھوڑنے والی, یعنی جب وہ سور میں پھونکا جائے گا تو وہ جو کان پھوڑنے والی آواز آئے گی. یوم یفر المرء من اخیہ, اس دن بھاگے گا انسان اپنے بھائی سے, وہ امہ ہی اور اپنی ماں سے, وہ ابی ہے اور اپنے باپ سے, وہ صاحبت ہی اپنی بیوی سے, وہ بنی ہے اپنے بیٹوں سے. لِکُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ, ہر جان کے لیے ہر انسان کے لیے اس دن ایک ایسی جان پر بنی ہوگی جو ہر ایک سے اسے بالکل بے خبر کر دے گی, اسی کو وہ اسی میں نفسی نفسی اسی میں الجھا ہوا ہوگا. وجوہ یومئذٍ مسفرہ, اب وہی نقشہ جو سورہ قیامہ میں آیا تھا, وجوہ یومئذٍ ناظرۃ الی ربہا ناظرہ, وجوہ یومئذٍ باسرۃ تظن ان یفعل بہا فاقرہ. وجوہ یومئذٍ مسفرہ, بہت سے چہرے ہوں گے اس روز روشن, ضاحکۃ مستبشرہ, تبسم ہوگا ان کے چہروں پر, ہنس رہے ہوں گے اور خوشیاں منا رہے ہوں گے. وجوہ یومئذٍ علیہا غبرہ, اور کچھ چہرے ہوں گے ان کے اوپر دھول پڑی ہوگی, غبار آلود, ترحقہا قطرہ, ان پر سیاہی چھائی ہوئی ہوگی. اولئک ہم الکفرۃ الفجرہ, یہی ہے وہ کہ جو منکر ہے اور فاجر ہیں, اپنے نفس کے تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے وہ تمام حدود سے اور قیود سے آزاد ہو جاتے ہیں. سورۃ التکویر, ویسے تو یہ چار سورتوں کا جو یہ آیا ہے, دو دو کے دو جوڑے ہو چکے, اب یہ ہے کہ اس سورہ مبارکہ کا پھر جوڑا جو ہے سورہ انفطار آئے گا بعد میں, لیکن یہ کہ چار سورتیں تکویر, انفطار, متففین اور انشقاق, یہ چاروں جو ہے مل کر بھی ایک گروپ بنتی ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا الشمس کورت, جب سورج لپیٹ لیا جائے گا یا دھوپ لپیٹ لی جائے گی, اب یہ قیامت کے حالات ہیں, کیسے ہوں گے, کب ہوں گے. واذا النجوم انقدرت, اور جب یہ ستارے ماند پڑ جائیں گے. واذا الجبال سیرت, جب کہ پہاڑ چلائے جائیں گے. واذا العشار عطلت, اور جب کہ گابھن بیاہنے والی جو ہیں اونٹنیاں وہ کھلی پھریں گی. یہ عربوں کی جو ہے سب سے بڑی متاع ہوتی تھی اونٹنی ہے, اور اس کا حمل جو ہے وضع حمل کا وقت اب قریب آیا ہوا ہے, تو اس کو تو بہت حفاظت سے رکھتے تھے, سنبھال کر رکھتے تھے, سیوا کرتے تھے, اس وقت کس کو فکر ہوگی. خود اس وقت عورتوں کو اپنے حمل کی فکر نہیں ہوگی تو وہ اونٹنیوں کے حمل کی کس کو فکر ہے. واذا الاشارہ اتلت, وہ ایسی پھریں گی کہ کوئی ان کو پوچھتا ہی نہیں. واذا الوحوش حشرت, اور جب کہ وحشی جانور جو ہیں وہ بھی جمع ہو جائیں گے, ان کے اندر بھی وہ وحشت وغیرہ ختم ہو جائے گی. واذا البحار سجرت, اور جب سمندر دہکا دیے جائیں گے, ابالے جائیں گے, یہ اگلی صورت میں بھی آئے گا, وہاں فجرت ہے یہاں سجرت ہے. محسوس ایسا ہوتا ہے واللہ عالم کہ زمین کو جب کھینچا جائے گا تو اس کے اندر کی گرمی جو ہے وہ اوپر آئے گی, اور سمندروں کے نیچے گویا کہ یوں سمجھیے کہ جیسے سمندریں ہوں گے, سمندر بن جائیں گے بہت بڑی دیگیں جن کے نیچے وہ آگ جو ہے وہ قریب آ کر جب جلے گی تو یہ سمندر جو ہیں یہ ابل رہے ہوں گے, اور ابل کر جو ہے ان کے بخارات بنیں گے. اذا البحار سجرت واذا النفوس زوجت, اور جب جانوں کو جوڑ ملائے جائیں گے, یعنی مختلف لوگوں کے کہ یہ کس قسم کے لوگ تھے, یہ کس قسم کے لوگ تھے, یا علیحدہ علیحدہ یوزعون جو آیا ہے ان کو مختلف جماعتوں میں تقسیم کیا جائے گا. واذا الموءودۃ سئلت, اور جب کہ وہ لڑکی وہ بیٹی کے جو زندہ دفن کر دی گئی تھی اس سے پوچھا جائے گا, بأی ذنب قتلت, کہ وہ کس گناہ کی پاداش میں قتل کی گئی تھی. دیکھیے کس قدر لطیف ہے, اس سے پوچھا جائے گا تجھے کس لیے قتل کیا گیا. بأی ذنب قتلت واذا الصحف نشرت, جب صحیفے کھول دیے جائیں گے یعنی اعمال نامے. واذا السماء کشطت, اور جب آسمان کی کھال اتار لی جائے گی, جیسے جانوروں کی کھال جب اتار لی جاتی ہے تو اب وہ اندر سے گوشت سارا نظر آ رہا ہے, تو ایک مفہوم تو یہ ہے
कि आसमानों के ऊपर जो कुछ है वो भी इंसानों को नज़र आने लगेगा। और एक ये भी है कि जो हमने पढ़ा था सूरह रहमान में, फ़ैज़न शक्कति समाओ फ़कानत वर्दतन का देहान, तो जैसे कि जानवरों की जब खार उतर जाती है तो अंदर से सुर्ख गोश्त निकलता है, इसी तरीके से उस वक्त जो है पहाड़ की उनके आसमानों की शक्ल हो जाएगी। वल्लाहु आलम। वैज़ल जहीम सुअरत, और जबकि जहन्नम दहकाई जाएगी। वैज़ल जन्नत उज़्लिफ़त, और जब जन्नत करीब ले आई जाएगी। इन 13 आयतों के बाद फरमाया आलिमत नफ्सुम्मा अहदरत, हर जान जान लेगी कि उसने क्या चीज यहां पहुंचाई है, क्या हाजिर की है, क्या अमल लेकर आई है। उस वक्त सबके सामने अपना कच्चा चिट्ठा आ जाए। फला उक्सिमु बिलखुन्नस अलजवारिल कुन्नस वल्लैल इज़ा असअस, तो नहीं कसम है मुझे उन सितारों की जो सीधा चलते चलते फिर पीछे हटना शुरू कर देते हैं। अलजवारिल कुन्नस, और फिर वो दबक जाते हैं। अब ये मैं ज़्यादा फलकियात से वाकिफ़ नहीं हूँ, लेकिन ये यहाँ लिखा है मौलाना शिबन उस्मानी ने कि कई सैारों मसलन जहल मुश्तरी मरीख जहरा अतारत की 40 ढप से है कि कभी मगरिब से मशरिक को चले, ये सीधी राह हुई, कभी ठिटक कर उल्टे फिरें, और कभी सूरज के पास आकर कितने ही दिनों तक गायब रहें। ये गोया कि उसका नक्शा है। अब इसको तो जाहिर बात है कि अब एस्ट्रोनॉमी वाले जो हैं उस पर मेहनत करें और देखें कि इसके साथ क्या मुताबिकत पैदा होती है। उनकी कसम खाई वल्लैल इज़ा असअसा वस्सुबह इज़ा तनफ्फस, ये समझ में आने वाली बात है। जब रात रवाना होने लगे पीठ मोड़े, वल्लैल इज़ा अदबरा, हम पढ़ चुके हैं सूरह मुद्दस्सिर में, जब रात पीठ मोड़ती है जा रही है, वल्लैल इज़ा असअसा वस्सुबह इज़ा तनफ्फसा, और जब सुबह जो है वो सांस लेना शुरू करती है। बहुत ही लतीफ़ है सुबह के वक्त, जैसे पहले सन्नाटा पड़ा हुआ था, अब यह है कि कुछ ना कुछ कोई इक्का दुक्का आदमी आपको सड़क पर चलता नजर आया, कोई निकला है, गोया कि सुबह ने सांस लेना शुरू कर दिया है, उसका तनफ्फुस जो है उसका आगाज हो गया। बस सुबह इज़ा तनफ्फसा, अब यह कस्में खाकर इन्नहु लकौलु रसूलिन करीम, ये कुरान एक बहुत बाइज्जत एलची का कौल है, और यहां मुराद है हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम। इससे पहले सूरह हक्का में हम पढ़ चुके हैं इन्नहु लकौलु रसूलिन करीम, वहां रसूल करीम से मुराद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है। और सूरह हज में हम पढ़ चुके हैं अल्लाहु यस्तफी मिनल मलाइकाति रुसुलन व मिनन नास, अल्लाह चुन लेता है, पसंद कर लेता है फरिश्तों में से भी एलची पैगंबर और इंसानों में से भी। फरिश्तों में से चुन लिया जिब्राइल को अलैहिस्सलातु वस्सलाम, और इंसानों में से चुन लिया मोहम्मद को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और इन दो कड़ियों के इत्तिसाल से नबूवत और रिसालत जो है उसकी कड़ी मुकम्मल हुई। तो अब ये दोनों जो कड़ियां हैं, रसूल करीम बशर यानी मोहम्मद, रसूल करीम मलक यानी जिब्राइल, और इनकी मुलाकात का मामला, वो मैं सूरह नजम में जो मामला आया था उफ़ुक़ मुबीन पर, उफ़ुक़ आला पर उनको देखा है। वलक़द रआहु नज़रतन उख़रा इंदा सिदरतिल मुंतहा, और असल मलक की शक्ल में एक मरतबा और देखा है सिदरतिल मुंतहा के पास शबे मेराज में। इन्नहु लकौलु रसूलिन करीम ज़ी क़ुव्वतिन इंदा ज़िल अर्श मकीन, वो फरिश्ता बहुत कुव्वत वाला है, और जो अर्श वाला है यानी अल्लाह, उसके करीब उसका ठिकाना है। इंदा ज़िल अर्श मकीन, बहुत पाए वाला मुकर्रबीन में से, मुताइन तमाम फरिश्ते उसकी इताअत करने वाले, वो मुता है सिपे सालार है फरिश्तों का, उसका हुक्म माना जाता है। सम्मामीन, और उसके साथ ही अमानतदार है, मजाल नहीं है कि किसी की हक तलफी करे। वमा साहिबुकुम बिमजनून, और तुम्हारे ये साथी जो है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कोई मजनून नहीं है। अब देखिए इसके बिल्कुल बरक शक्ल थी सूरतुल नजम में, लेकिन वहां भी कसम थी सितारे ही की, यहां भी सितारे, फला उसे मुबिल खुन्नस अलजवारिल कुन्नस, वहां थी वन नजम इज़ा हवा मा वल्ला साहिबुकुम, वहां साहिबुकुम से बात शुरू करके और फिर फरिश्ते तक लाई गई, यहां फरिश्ते से शुरू करके साहिबुकुम तक लाई गई, अक्सी तरतीब है, सिर्फ वही फर्क है। मा वल्ल साहिबुकुम वमा गवा वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयु युहा अल्लमहु शदीदुल कुवा, वहां शदीदुल कुवा हजरत जिब्राइल को कहा था, यहां भी ज़ी कुव्वतिन इंदा ज़िल अर्श मकीन। तो ये दो कड़ियां हैं असल में, और इनका लिंक जो है साबित किया जा रहा है कि इनकी मुलाकात है। असली शक्ल में भी हजरत जिब्राइल को मोहम्मद रसूलुल्लाह ने देखा है, रूयत जिब्राइल साबित है। ये मज़मून हम इंशाअल्लाह अगले सेशन में मुकम्मल करेंगे।
بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم.